दोस्तों ये है किंगफिशर पक्षी और ये कभी कभी पेड़ों में इस तरह से लटकती हुई दिखाई देती है जैसे किसी इंसानों ने इसे लटका दिया हो, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल इसके पीछे इनकी तेज स्पीड और इनका नुकीला चोंच है जिससे ये पानी को भी चीरकर मछलियों का शिकार कर लेती है। ये पक्षी ज्यादातर घने जंगलों में पाई जाती है और पेड़ों के बीच बहुत तेजी से उड़ती है, जिसके कारण ये कई बार पेड़ों से टकरा जाती है और कई बार इसकी चोंच पेड़ों में फंस जाती है और ये एक बार किसी पेड़ में फंस गई तो ये खुद अपने आप बाहर नहीं निकल पाती है और इसी का फायदा उठाकर कुछ शैतान लोग इससे मस्ती करने लग जाते हैं।